दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube वीडियो में। अगर आप जो है आईफोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते वक्त जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। जो आईफोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे करें वह भी साउंड के साथ आज की इस वीडियो में जानेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए यह करना काफ़ी सिंपल है, सिंपल सा स्टेप है। उसके लिए करना क्या है, जैसे कि आप यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे होंगे तो आप क्या करते हैं डायरेक्ट जो है इस तरीके से करके, और यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको देखने मिलेगा। यहाँ पर यह आइकॉन, इस पर क्लिक करके आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन जो है अगर आपको वॉइस के साथ करनी है, आवाज़ के साथ करनी है, तो उसके लिए आपको करना क्या होता है। इसके लिए आपको यह करना है कि इस तरीके से, पहले मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको जो यह देखने मिलेगा, इस पर क्लिक करके जब आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं तो इस पर आपको जो है लॉन्ग प्रेस करना है इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर आपको देखने मिलेगा माइक्रोफोन। अब मैं अगर इसको देखिए ये इस तरीके से बंद रहता है, ठीक है। अगर आप इसको बंद करके यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो उसमें आवाज़ नहीं आएगी। अगर आपको आवाज़ के साथ करनी है तो आप जो है लॉन्ग प्रेस करके इसको इनेबल कर देंगे। अब जब भी आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे तो आवाज़ के साथ होगी, और आपको पता क्या चलेगा कि आवाज़ के साथ हो रही है या नहीं। आपको देखिए यहाँ पर एक इस तरीके से ऑरेंज डॉट देखने मिल जाता है, उससे आपको पता लग जाएगा कि आवाज़ के साथ हो रही है। अगर यहाँ पर यह ऑरेंज डॉट नहीं है तो इसका मतलब कि आवाज़ के साथ नहीं हो रही है। जैसे मैं अगर अपना माइक बंद कर देता हूँ और यहाँ पर जो है करूँगा स्टार्ट, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर वह नहीं दिखेगा, जैसे कि आप देखेंगे, ठीक है। तो अब बिना उसके हो रही है, इस तरीके से जो है आप कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई है।